मैथ ब्लॉगर चैनल में आपका स्वागत है। पहले मैं प्रयोग करता हूँ, उसके बाद मैं बताता हूँ। आज हम बात करेंगे सर्दी, जुकाम, खांसी, बलगम और साइनसाइटिस को कैसे ठीक करें। कई बार ऐसा होता है कि एंटीबायोटिक और कफ सिरप खाने पर भी हमारा सर्दी, जुकाम, खांसी, बलगम और साइनसाइटिस ठीक नहीं होता है। पुराने से पुराने सर्दी, जुकाम, खांसी, बलगम और साइनसाइटिस की समस्या को ठीक करने के लिए आप षडबिंदु तेल का प्रयोग कर सकते हैं। ये एक बढ़िया औषधि तेल है। ये 10 से 12 जड़ी बूटी से बना है। ये देखिए, ये है षडबिंदु तेल।